हेलो दोस्तों, मैं विक्की यादव। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सांसारिक वात के बारे में बताऊंगा। आज हम जानेंगे सांसारी के मुख्य घटक, इसके सेवन से होने वाले फायदे और इसे बनाने की विधि। वैसे तो यह एक आयुर्वेदिक दवा है जिसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। आप इस काढ़ा का प्रयोग कर सकते हैं। सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ, सूखी खांसी, बलगम से निजात पाने के लिए कर सकते हैं। यह दवा कफ को ढीला करके शरीर से बाहर निकालने में मदद करती है। खांसी के कारण गले में आई खराश और श्वास की नली में आई सूजन को कम करने में लाभदायी है। निमोनिया रोग में भी लाभदायी। इस दवा से सेवन से फेफड़ों में कफ का निर्माण कम होता है। इसके मुख्य घटक देखते हैं। मुलेठी, कटेली छोटी, काला वसा, सफ़ेद वसा, बनफसत, तुलसी देसी, पीपली छोटी, दालचीनी, लौंग, सौंठ, तेजपत्ता, भारंगी, लिसोड़ा, अमलतास, बनफसा, धतूरा। इसे बनाने की विधि: आपको 400 ग्राम पानी में 5 से 10 ग्राम चूड़ को उबालना है। जब 100 ग्राम शेष रह जाए उसे छान करके सुबह खाली पेट, शाम को खाना खाने के बाद इसको पीना है।